मतलब ये हो गई ओके टुडे इज योर लैब एक्सपेरिमेंट यू आर कंडक्टिंग ओके एंड योर लैब एक्सपेरिमेंट दिस इज योर सेकेंड एक्सपेरिमेंट एंड थर्ड एक्सपेरिमेंट वी आर डूइंग साइमल्टेनियसली बिकॉज दिस इज रिलेटेड टू ईच अदर ओके एंड दिस इज रिलेटेड टू द सेकेंड एक्सपेरिमेंट इज रिलेटेड टू योर वेरिफिकेशन ऑफ द थेवेनिन थ्योरम ओके एंड वेरिफिकेशन ऑफ द नॉर्टन थ्योरम ओके This experiment number two and experiment number three, we are giving a single circuit diagram, and you have to solve the current in this circuit, okay, by using your Thevenin theorem as well as your Norton theorem, and you have to compare the current results. Similarly, in the previous manner, what we are doing in the superposition theorem, okay, here we have a kit. Of a Thevenin theorem and Norton theorem combination, we have a kit. And what are the procedures we are following to solve the Thevenin theorem as well as your Norton theorem? You also follow during the solving of the hardware problem. Okay. And by using this, we can solve it. Okay. You can solve it. The experiment will be conducting like this. Okay. Therefore, this is your second and third experiment, and the date is now 25/1/2022. Okay, the aim of the experiment is verification of the Thevenin theorem, your experiment number two, and the second third experiment is verification of Norton theorem. That is your experiment number three. Okay, and what are the equipment you are requiring? Similarly, there is a Thevenin or Norton theorem study trainer kit. In the trainer kit, what you are looking in the similar to the superposition theorem, what you are just looking before, this is also similar to the previous one. Okay, but here we can do the simultaneously. We can do the theorem or we can do the experiment simultaneously in this kit. Okay, and find out the current. First, I have to calculate the current theoretical manner. If what we are getting for the theoretical manner. Then we have to compare with the practical values. That will then we have to find the percentage of error, right? Okay. Now, first I have to discuss about the theory of the Thevenin theorem. All of you quite. Well known about the theories, okay? Because we solved a lot of problems regarding the Thevenin and Norton theorem. Already, you got the idea, the basic idea you got, and you just see here the circuit diagram is looking like this. Simple circuit diagram is given to you, and this is a simple experiment, not a complex experiment. We are not integrating lot of things here. Just first, before I am going to the circuit diagram, and I just tell few things related to the Thevenin theorem and Norton theorem. And by the way, you can remember or you can think how to solve these theorems. Okay. Now, first, suppose this is a complex network by combining lot of resistances and one voltage source. Okay. Then you have to what to do here? What to do here? You by using I am talking about the Thevenin theorem, and Thevenin theorem tells us to reduce the complexity of the circuit by using a simple voltage source and series with a resistance. And this is your Thevenin equivalent circuit. ये आपको बोल रहा है कि voltage source and एक series में resistance लगा के इसको connect कर दो तो एक circuit बन गया. तो इसी को जो
हम लोग जो वोल्टेज एक कन्वर्शन करेंगे तो दैट इज योर दिस वोल्टेज हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, आपको लोड रेजिस्टेंस को एलिमिनेट करना होगा और लोड रेजिस्टेंस के एक्रॉस में आपको ओपन सर्किट वोल्टेज कैलकुलेट करना होगा, दैट ओपन सर्किट वोल्टेज इज नोन एज योर थेवेनिन वोल्टेज, राइट। नाउ हाउ टू कैलकुलेट द सीरीज रेजिस्टेंस, द सीरीज रेजिस्टेंस इज ऑल्सो कैलकुलेटेड फ्रॉम द ओपन सर्किटेड लोड टर्मिनल। सपोज दिस इज योर लोड टर्मिनल, आई हैव टू रिमूव दिस लोड टर्मिनल एंड कैलकुलेट द थेवेनिन रेजिस्टेंस फ्रॉम दिस साइड ओनली, ओके, बाय चेंजिंग द वोल्टेज सोर्सेस विथ देयर इक्विवेलेंट और इंटरनल रेजिस्टेंसेस। इफ दिस इज ए वोल्टेज सोर्स then you are getting a zero resistance, means the internal resistance is the voltage source is zero, but the current in the current circuit or in the current source the internal resistance is your infinity, that's why the current circuit becomes an open circuit, right? This is the simply Thevenin theorem. But similarly in the case of Norton theorem, this is the Norton theorem definition, and Norton theorem hum log kya karte hain yahan par, सिमिलरली एक कॉम्प्लेक्स नेटवर्क होगा उसमें हम लोग जहां पर लोड में आपको करंट पूछा होगा उसको यहाँ पर ओपन सर्किट नहीं करके इसको हम लोग शॉर्ट सर्किट करेंगे और ये एक प्रैक्टिकल करंट सोर्स का एग्जांपल होगा, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोग शॉर्ट सर्किट करंट आप लोग निकालेंगे या इसको हम लोग क्या बोलते हैं दूसरे लैंग्वेज में नॉर्टन करंट हम लोग इसको बोलते हैं, तो नॉर्टन करंट के साथ आप एक जो लोड में जो जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकल गए ये सिमिलर पोजिशन, जब जब हम लोग करंट कैलकुलेशन करेंगे तब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, जब हम लोग इसमें रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो हम लोग को इसको ओपन करना पड़ेगा, दैट इज योर नॉर्टन थ्योरम सेज अस, ओके, सिमिलर टू द प्रीवियस वन, बट हियर दिस इज एन एग्जांपल ऑफ प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स एंड हियर दिस इज एन एग्जांपल ऑफ प्रैक्टिकल करेंट सोर्स। इसको भी हम लोग क्या करेंगे एक करेंट सोर्स एंड एक पैरेलल रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये आपका हो जाएगा नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट। ये डायग्राम जो बनेगा ये करंट सोर्स होगा, करंट सोर्स के साथ आपको एक पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगेगा, तो ये हो गया आपका नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट। मगर मुझे क्वेश्चन क्या पूछेगा, क्वेश्चन पूछ रहा है कि लोड करंट में कितना होगा, तो इसके साथ और एक लोड करंट वही ए बी टर्मिनल में लगा दीजिए, तभी आप उसी के अक्रॉस में करंट निकालेंगे, ओके, दैट इज दैट करंट इज ऑल्सो इक्वल टू योर थेवेनिन थ्योरम करंट, देन ओनली योर एक्सपेरिमेंट इज राइट, ओके, दैट इज द बेसिक थिंग्स आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड विद यू regarding your Thevenin theorem as well as Norton theorem. Already this section is also discussed in your classes regularly. We also solve lot of problems regarding the Thevenin and Norton. And this is an experimental point of view. I have given here one figure. Like see, you have a voltage source that is your 12 volt. The same manner, the same voltage source and same values are you can also find out from the trainer kit also. Okay, that is you have a 12 volt voltage source and this is your DC voltage source, this is your resistance, it's connected like in this manner, this is your ammeter, okay, this is range from 0 to 250 milliampere and this is the load array, and you have to calculate both these cases by using the Thevenin theorem as well as your Norton theorem. You have to calculate the current in the load across load array, okay, you have to calculate that part. Now I just wrap all these things except the circuit diagram, okay, and these are the you have to write in a similar manner, you have to write the in the experiment record you have to first write the experiment number 2, okay, and the equipment requires theory circuit diagram and solve all the procedures, and this is your experiment number 3 also, we write in another experiment, that is your experiment number 3, verification of Norton theorem, okay, similarly you have to distinguish two theorems in the for the lab records, okay, and submit it to me, okay, after the completion of the practical class, okay, in the next practical class I require all the two theorems experiment record, okay, to me, okay, I just wrote the theory part also because this is for your knowledge I have written, okay, but now we have to solve the theoretical calculation, okay, how to solve these theorems, and similar manner you have to calculate in the experiment terminal.
Okay, everybody got the circuit diagram? Yes or no? Yes, sir. Yeah. Then I have to solve it simply. You just think the you don't have to apply any theorem here. Just simply, if I am asking how much current is flowing in this branch or in this branch, how you can find out without using any theorem? How to solve this circuit? I am just asking this current. Anybody can calculate? Tell me. Simply, without using any theorem, just series parallel connection, I can calculate here the current. Yes or no? Yes, Bali. Sir. Yes, sir. How to calculate? Bali. Yes, sir. हाँ, मुझे पहले क्या करना पड़ेगा इसको कैलकुलेट करने में? सर, सर्किट सिंपल करना पड़ेगा। नहीं नहीं, अभी कुछ भी थ्योरम अप्लाई मत करिए यहाँ पर। अभी सिर्फ थ्योरम सिर्फ सीरीज पैरेलल कनेक्शन में आप मुझे बोलिए। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? पहले क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा? मुझे ये करंट चाहिए तो अभी मुझे क्या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे? कैसे निकालेंगे बोलिए सर? कौन कौन सा कहाँ पे करंट डिवाइड हो रहा है उसके हिसाब से कौन सा सीरीज है, कौन सा पैरेलल है, फाइंड आउट करें। हाँ बोलिए बोलिए। कहाँ पे पैरेलल है और कहाँ पे सीरीज है वो पता करने के लिए वोल्टेज सोर्स पैरेलल में मतलब डिवाइड नहीं होता, करंट सीरीज में डिवाइड हो जाता है, तो इसलिए पहले पता चलना चाहिए कि कौन सा सीरीज है और कौन सा पैरेलल है। हाँ तो ये सर्किट में आपको सीरीज पैरेलल पता नहीं चलेगा? यस सर, पता चल जाएगा। तो मैं पूछा हूँ आपको इसी ब्रांच में करंट पूछा हूँ, राइट? हाँ कि नहीं? तो इसी में मैं करंट पूछा हूँ, तो यहाँ पर मुझे एक सप्लाई गिवन है। कितना का सप्लाई है? 12 वोल्ट का सप्लाई है। 12 वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ से मेरा करंट सपोज फ्लो कर रहा हूँ, क्योंकि वोल्टेज यहाँ पर है, मतलब करंट तो इसी डायरेक्शन में जाएगा, नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा। तो ये जब जा रहा है तो करंट यहाँ से करंट यहाँ पर गया, इसके बाद करंट क्या करेगा? डिवाइड करेगा, राइट? तो इसका मतलब क्या हुआ? ये जो रेजिस्टेंस हुआ है, ये रेजिस्टेंस इसके साथ आपका क्या है? पैरेलल कनेक्टेड है, राइट? क्योंकि यहां पर करंट डिवाइड हो रहा है, फिर इसके बाद तो वही करंट फ्लो करेगा ना इस सर्किट में, हाँ कि नहीं? यस सर। तो इसका मतलब ये आपका दोनों का क्या हो जाएगा? ये आपका हो गया सीरीज। इसको मैं लिख सकता हूं आर टू प्लस आर एल। क्यों? क्योंकि करंट एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, करंट और दूसरा डायरेक्शन कहां पर भी नहीं जा रहा है। तो ये जो करंट है ये सिमिलर पाथ फॉलो करेगा, इसीलिए करंट और डिवाइड भी नहीं हो रहा है, इसीलिए R2 plus RL हो गया। तो अभी क्या बोला, ये जो R2 plus RL हुआ, अभी क्या यहां पर करंट डिवाइड हुआ था, तो इसका मतलब मैं लिख सकता हूं यहां पर आर थ्री पैरेलल टू आर टू प्लस आर एल होगा। यस सर। अभी ये जब बन गया, अभी ये आपके साथ R1 के साथ कैसा रहेगा? सीरीज में रहेगा। देखो ये जब करंट डिवाइड हो गया, ये आप लोग निकल चुके हैं अभी, तो ये आपका R1 के साथ कैसा रहेगा? सीरीज में रहेगा। तो ये आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बन जाएगा। बनेगा या नहीं बनेगा? यस सर। यस सर। यस सर। बनेगा। हाँ। तो ये जो सर्किट हुआ इसको हम लोग ऐसे भी बना सकते हैं, ये आपका रेजिस्टेंस R1, राइट? तो ये जो रेजिस्टेंस बना आपका, मैं सीरीज पैरेलल को कंबाइन करके और एक रेजिस्टेंस बना दिया, तो इसका वैल्यू क्या होगा? ये आपका हो जाएगा R3 पैरेलल टू R2 प्लस RL। ये हो गया। अभी आपका एक वोल्टेज सोर्स था, मैं दे दिया एक वोल्टेज सोर्स इसी को, तो सर्किट ये बन गया। अभी ये यहाँ पर मुझे इक्विवेलेंट सर्किट ये वाला फॉर्मूला लगा दिया तो इक्विवेलेंट निकल जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर 12 वोल्ट है मेरा, मुझे चाहिए कौन सा करंट? ये करंट चाहिए। तो ये करंट जब चाहिए, मुझे पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पर कितना करंट फ्लो कर रहा है, क्योंकि यहाँ से करंट फिर डिवाइड कर रहा है,
तो ये वाला करंट कितना होगा, ये होगा करंट, सपोज यहां पर करंट में लिख सकता हूं ये होगा आई, ठीक है। तो ये आपका हुआ करंट आई। तो आई को कैसे निकालेंगे, ये वाला जो आई, तो आई को कैसे निकालेंगे, आई होगा 12 वोल्ट डिवाइडेड बाय योर आर वन प्लस आर थ्री पैरेलल आर टू प्लस आर वन, ये होगा कि नहीं होगा, आर टू प्लस आर एल होगा, हाँ ये होगा कि नहीं होगा, यस सर। तो इसको पुट करके मुझे आई वैल्यू, आई का वैल्यू कैलकुलेट करके बोलिए कितना आएगा। गर्ल्स आप लोग को समझ में आ रहा है क्या मैं बोल रहा हूँ अभी? समझ में आ रहा है? मैं सिर्फ एक करंट का कैलकुलेशन कर रहा हूँ, किसी भी थ्योरम का भी अप्लाई नहीं किया हूँ, सिर्फ सीरीज और पैरेलल कनेक्शन लेके मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, ठीक है। कहां पर भी डाउट है तो मुझे पूछ लीजिए अभी से, कहां पर भी किसी का भी डाउट है, कुछ मतलब ऐसा सोचने का नहीं है, कहां पर डाउट है मुझे पूछिए, क्योंकि ये लैब क्लास है, लैब में हम लोग पूरा टाइम देके इसको सॉल्व करेंगे, एक ही सर्किट मेरे पास है, ठीक है। इसको अगर डाउट आपका रहेगा तो कुछ फायदा नहीं होगा लैब करने के, ठीक है। तो डाउट अगर डाउट नहीं रहने के लिए मैं ये वाला कैलकुलेशन भी कर रहा हूँ, सिंपल वाला, ये रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसे करेंट हम लोग इसमें जो कैलकुलेट कर रहे हैं और जो नेटवर्क थ्योरम से हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं वो दोनों सेम है कि नहीं है, यहाँ पर हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो कितना करंट आया अभी तक आ जा रहा था, ये करंट ये आपका 12 वोल्ट को 12 वोल्ट है और ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो है इसका वैल्यू आ जाएगा जो मैं कैलकुलेट किया हूं, ये आप मैच करवा लीजिए, 114 पॉइंट कितना आ रहा है, 114 पॉइंट कितना, 66। तो टोटल करंट कितना आ जाएगा, 0.104। वेरी गुड, 0.104 एम्पियर, सॉरी हाँ एम्पियर। तो इसका मतलब मेरा करंट यहां पर निकल गया, ये करंट। तो कौन बोल सकता है इसमें कितना करंट फ्लो होगा, मेरा टोटल ये करंट निकल गया, कौन मुझे बोल सकता है इसमें कितना करंट फ्लो होगा? सपोज ये जो करंट, हाँ ये जो करंट है ये डिवाइड कर रहा है, हाँ बोलिए, आर थ्री डिवाइडेड बाय आर एल आर टू प्लस आर थ्री इंटू टोटल करंट 0.104। वेरी गुड। और कोई और सभी को आया ये वाला जो मैं पूछ रहा हूं, सभी को आ रहा है? यस सर। गर्ल्स लोग आप लोग को? यस सर। यस सर। यहाँ पर कौन सा रूल मैं अप्लाई किया हूँ, ये जो फॉर्मूला बोला है कि आर थ्री डिवाइड बाय आर टू प्लस आर एल प्लस आर थ्री, ये कौन सा फॉर्मूला को डिफाइन कर रहा है? सीरीज नहीं, यहाँ पर पैरेलल निकालने का, पैरेलल यहाँ पर देखिए टू रेजिस्टेंस पैरेलल ही कनेक्टेड है ना सर। आप कौन सा वाला पूछे, ये आर टू आर थ्री और ये करंट वाला क्या, ऊपर वाला जो सर्कल जैसे कि वो वाला तो सीरीज में आप कनेक्ट किए हैं? नहीं वो ये तो सीरीज में, मैं पूछ रहा हूँ इसमें आई 150 में करंट पूछ रहा हूँ ना अभी, मतलब आई 2 करंट कितना होगा मैं पूछ रहा हूँ। तो जहां पर दोनों रेजिस्टेंसेस पैरेलल में कनेक्टेड होगा, यहाँ पर ये दोनों रेजिस्टेंसेस, ये जो आर थ्री एंड आर टू एंड आर एल,
ये R3 R2 और RL के साथ पैरेलली कनेक्टेड है कि नहीं है? हाँ सर। तो अगर ये दोनों अगर पैरेलली कनेक्टेड है, इसका मतलब क्या हो जाएगा? तो इसमें जितना I1 जो करंट फ्लो कर रहा है, ये I2 करंट से डिफरेंट होगा अकॉर्डिंग टू द रेजिस्टेंस, बिकॉज आपको पता है पैरेलल में क्या होता है, दोनों डिफरेंट करंट फ्लो कर रहा है, वोल्टेज इक्वल होता है मगर डिफरेंट करंट फ्लो करेगा सिस्टम में। यस सर। तो यहाँ पर मैं पूछ रहा हूँ इसका करंट पूछ रहा हूँ, मतलब आप उसका अपोजिट रेजिस्टेंस लेंगे, मतलब करंट डिवीजन रूल आप ही अप्लाई करेंगे। क्या रूल? करंट डिवीजन रूल। वो रूल में हम लोग क्या कर रहे थे, जब पैरेलल दो रेजिस्टेंस ऐसा ऐसा कनेक्टेड होता है, यहाँ पर देखो सिमिलर टाइप का है, ये है आपका R3, ये आपका हो गया R2 प्लस RL, राइट? तो यहाँ पर देखिए करंट आपका आ रहा है I, और यहाँ पर डिवाइड हो गया I1, यहाँ पर I2। इस टाइप का सर्किट को मैं रीड्रॉ कर दिया ऐसा। करंट का वैल्यू, I का वैल्यू पता है आपको 0.1041। अभी ये R3 है I1 और यहाँ पर है I2। मैं पूछ रहा हूँ किसका करंट, I2 करंट पूछ रहा हूँ। इसका मतलब वो जो I2 करंट मैं अगर पूछ रहा हूँ, तो इसका क्या होगा, करंट डिविजन का फॉर्मूला आपको लेना होगा अपोजिट रेजिस्टेंस। अपोजिट रेजिस्टेंस इज योर R3 डिवाइडेड बाय एंड द ऑल द रेजिस्टेंस प्रेजेंट इन द सर्किट, दैट इज योर R3 प्लस R2 प्लस RL। ये हो गया इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस एंड आपका करंट कितना फ्लो कर रहा है इनटू I। ठीक है, समझ पाए? बोलो कौन, अभी अभी कौन बात कर रहा था वो समझ पाए? यस सर। ठीक है, अभी वैल्यू डाल दो इसमें। आखिर का वैल्यू कितना है, 100 डिवाइडेड बाय यहां पर 100 R3 प्लस R2 का वैल्यू कितना होगा, R2 का वैल्यू आपका है 33, RL का वैल्यू कितना है 150 एंड इनटू करंट आपका कितना होगा 0.104। कितना आ जाएगा आंसर सर? 0.0367। 0.0367 एम्पियर सभी का आ रहा है? यस सर। सभी का आ रहा है? गर्ल्स सब लोग का भी आ रहा है इतना? यस सर। वेरी गुड। तो इसको आप नोट डाउन करके रखिए। नोट डाउन करके क्या रखना होगा, ये तो कैलकुलेशन में बता दिया सिंपल, ये है सीरीज पैरेलल मेथड से मैं करंट का कैलकुलेशन किया हूँ। सीरीज पैरेलल मेथड से मैं करंट का कैलकुलेशन किया हूँ। जो आपका I2 का वैल्यू कितना आ रहा है, वो 0.0367 एम्पियर आ रहा है। तो इस ये वैल्यू I2 करंट ये टोटल सर्किट में फ्लो करेगा, तो इसका करंट का वैल्यू कितना होगा, ये RL में भी उतना करंट फ्लो करेगा। तो ये मैं बोल सकता हूँ आपका I150 इज इक्वल टू कितना आ रहा है, 0.0367 एम्पियर। ये आपका सीरीज पैरेलल मेथड से आया ये वैल्यू। ठीक है, इसको मैं रॉप करूं, सभी को समझ में आ गया ये वाला पोर्शन? यस सर। यस सर। अभी हम लोग एक्सपेरिमेंट 2 में एंटर करेंगे। एक्सपेरिमेंट 2, तो एक्सपेरिमेंट 2 हमारा क्या था, क्या था एक्सपेरिमेंट 2? नॉर्टन। पूरा उल्टा ही तुम बोलोगे, पहले थेवेनिन में बोला था एक्सपेरिमेंट नंबर 2। हाँ,
ये आपका हुआ थेवेनिन थ्योरम से, ये इक्वेशन को अभी हम लोग सॉल्व करेंगे, थेवेनिन थ्योरम। ओके, थेवेनिन थ्योरम में पहला स्टेप वन क्या बोल रहा है, कौन बोले, बोलिए आप लोग। सर आरएल को हटा दो, बस आपको आरएल को हटाना होगा एंड रीड द सर्किट। अभी ड्रॉ कीजिए सर्किट को आरएल को हटा के। जहां पर आरएल को मैं हटाया वहां पर ए बी टर्मिनल लिख दिया, ठीक है। इस तरीके से सर्किट है तो इसका अभी रेटिंग लिख देता हूँ 12 वोल्ट, यहाँ पर 50 ओम, देन यहाँ पर 100, देन यहाँ पर 33 ओम, ठीक है, यही तो होगा। सभी को समझ में आया, सिर्फ एलिमिनेट द आरएल किया है, ये स्टेप वन थेवेनिन थ्योरम का है। क्या करेगा, जो जिसके एक्रॉस मुझे करंट पूछा गया है वो करंट को मैं क्या किया हूं, आउट कर दिया हूं, वो जिसके एक्रॉस में करंट पूछा है उसी रेजिस्टेंस को मैं आउट किया हूं, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा, ये सर्किट आपका ओपन हो गया, राइट। अभी मैं क्या कैलकुलेट करूंगा, आपको मैं बोला था कि पहले कैलकुलेट करेंगे स्टेप टू में क्या, बोलिए, थेवेनिन वोल्टेज। तो थेवेनिन वोल्टेज कैसे कैलकुलेट करेंगे, थेवेनिन वोल्टेज क्या है, थेवेनिन वोल्टेज है ये जो दो टर्मिनल में हम लोग ओपन किए थे, इसी वोल्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, थेवेनिन वोल्टेज बोलते हैं, और इसको हम लोग ओपन सर्किट वोल्टेज भी बोल सकते हैं। तो अभी हम लोग को थेवेनिन वोल्टेज VTH यहाँ पर कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब VTH कैलकुलेट करेंगे तो ये जो दो पॉइंट है ये ए बी के एक्रॉस में हम लोग कैलकुलेट करेंगे, तो ए बी जो पॉइंट है ये क्या है, ओपन है, ओपन है मतलब ये रेजिस्टेंस का वैल्यू यहाँ पर करंट क्या करेगा, फ्लो नहीं करेगा, तो ये रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि ये सर्किट ओपन है। ये अगर क्लोज होता तो करंट आता, क्योंकि क्लोज सर्किट में करंट फ्लो करता है, अगर सर्किट ओपन होगा तो करंट कैसे जाएगा, जीरो। तो यहाँ पर करंट और नहीं जाके करंट क्या करेगा, आपका इसी के अंदर फ्लो होगा। तो यहाँ पर जो करंट होगा इसको मैं आई से डिनोट कर दिया। तो अभी देखिए ये जो करंट होगा, पहले थेवेनिन वोल्टेज निकालेंगे मतलब इसके एक्रॉस में निकालेंगे, तो देखिए ये जो ए बी पॉइंट है ये इसके साथ क्या है, पैरेलली कनेक्टेड है ये वाला पॉइंट से, इसको मैं छोटा ए बी लिख देता हूँ। तो अगर मेरा इसके अंदर जो वोल्टेज है इसको मैं फाइंड आउट कर दूंगा, ये जो वोल्टेज होगा ये इसके बराबर हो जाएगा, राइट। तो अभी मैं क्या करूंगा, पहले थेवेनिन वोल्टेज को कैलकुलेट करता हूँ। थेवेनिन वोल्टेज को कैलकुलेट करने से पहले मुझे पहले करंट को कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो अभी इसको आप लूप वन मान लीजिए, लूप अप्लाई केवीएल टू लूप वन। देखो यहां पर टोटल वोल्टेज डिवाइडेड बाय टोटल रेजिस्टेंस, देन यू कैन फाइंड आउट द करंट। करंट इज इक्वल टू your 12 volt divided by the summation of the resistances, that is your 50 plus 100, कितना आएगा ये करंट का वैल्यू सर, 0.08। इज इट ओके, दैट इज योर 0.08 एम्पियर। देन यू हैव टू कैलकुलेट दिस पॉइंट वोल्टेज ए स्मॉल ए बी, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये जो करंट निकला ये करंट तो इसी में फ्लो होगा क्योंकि ये ओपन सर्किटेड है, तो इस AB के अक्रॉस में करंट कितना होगा, VAB इज इक्वल टू योर 100 इनटू 0.08, कितना आ जाए, 8 ठीक है। तो ये जो VAB निकला ये किसके साथ इक्वल होगा, थेवेनिन वोल्टेज के साथ, तो इसको मैं लिख सकता हूँ बड़ा VAB भी लिख सकता हूँ, अदरवाइज इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, थेवेनिन वोल्टेज लिख सकता हूँ, और इसको और क्या लिख सकता हूँ, ओपन सर्किट वोल्टेज भी लिख सकता हूँ। तो ये आपका जो सब है ये सभी का वैल्यू ये 8 वोल्ट होगा।
किस किस का डाउट है बोलिए, थेवेनिन वोल्टेज सबका निकला कि नहीं निकला बोलिए। यस सर, निकला निकला सर। निकल निकल गया तो डाउट है इसमें किसी का, सर देख लो पहले देख लो। ठीक है, अभी स्टेप थ्री आते हैं। स्टेप थ्री आपको क्या बोलता है, टू फाइंड आउट द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। ओके, दैट इज योर आर इक्विवेलेंट इसको बोल सकते हैं और थेवेनिन रेजिस्टेंस भी इसको बोल सकते हैं। तो इसके इसका क्या प्रोसीजर है, देखो ये वाला सर्किट को देखो। ठीक है, अभी ये रेजिस्टेंस को छोड़िए, अभी मैं क्या बोलूंगा, ये जो पॉइंट से आपको आरटीएच निकालना होगा, बीटीएच तो आप निकाल दी, सर्किट को भी रीड्रॉ करने से भी उसी टाइप का सर्किट होगा। ठीक, अभी मैं क्या बोला, जब आप लोग आरटीएच निकालेंगे तब उसका जो वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड होगा उस सिस्टम में, उसको हम लोग क्या करें, वोल्टेज सोर्स या करंट सोर्स जो कनेक्टेड होगा उसको हम लोग उसका इंटरनल रेजिस्टेंस से रिप्लेस करेंगे। तो यार अगर इंटरनल रेजिस्टेंस से आप इसको रिप्लेस करेंगे तो कैसे रिप्लेस करेंगे, इसको मुझे बोलिए। जो इंटरनल रेजिस्टेंस को आप रिप्लेस कर रहे हैं यहाँ पर, ये जो वोल्टेज सोर्स को, तो ये आपका क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। अगर करेंट सोर्स होता तो ये वाला भी ओपन सर्किट हो जाए, राइट। तो ये आपका शॉर्ट सर्किट हो गया, तो ये अगर शॉर्ट सर्किट हो गया तो यहाँ पर आपका वैल्यू गिवन है, दैट इज योर 50, दिस इज योर 100, दिस इज योर 33। मुझे कहां से आरटीएच निकालना होगा, यही दो पॉइंट ए एंड बी से आप लोग को आरटीएच निकालना होगा। तो ये जो ए एंड बी पॉइंट है, तो इससे आरटीएच कैसे निकालेंगे, कौन बोल सकता है। यहाँ पर जो आरटीएच आप लोग निकाल रहे हैं, तो आरटीएच ये दोनों पॉइंट को देख के निकालना होगा। तो आप क्या करेंगे, ये ए पॉइंट से आपको करंट इन करना पड़ेगा। तो व्हेन यू आर इंसर्टिंग ए करंट हियर, देन डेफिनेटली योर करंट इज डिवाइडेड। दैट मींस कौन बोल पाएगा, कौन रेजिस्टेंस सीरीज में है, कौन पैरेलल में है, सर 100 और 3 पैरेलल, 100 और 33। यू हैव टू लुक इन दिस मैनर, एक यहां से करंट इंसर्ट कर रहा हूं ना, 50 और 100 पैरेलल। देखो इस साइड से, इस साइड से ये बी पॉइंट से आपको दिखता है, 50 और 100 करंट आ रहा है। तो ये आई वन और आई टू जहां पर करंट डिवाइड होगा वो पैरेलल में कनेक्टेड होगा, ये पैरेलल में नहीं होगा, ये आई एंड आई वन पैरेलल में नहीं है, ये आई वन एंड आई टू पैरेलल में, क्योंकि करंट यही पॉइंट से दोनों करंट डिवाइड हो रहे हैं। तो ये दोनों पैरेलल करंट है, नॉट ये दोनों, समझ पा रहे। मतलब अगर मैं पूछूंगा अभी योर आई इज इक्वल टू आई वन प्लस आई टू, तो इसका मतलब क्या होगा, जहां पर करेंट अल्जेब्रिक सम होगा तो ये दोनों ब्रांच आपका पैरेलली कनेक्टेड होगा। ठीक है, तो कौन बोल पाएगा, ये 50 एंड 100 आपका पैरेलली कनेक्टेड है, उसके साथ सीरीज में कौन कनेक्टेड है, 33। समझ पाए, यस सर, जो अभी बात कर रहे थे वो समझ पाए, यस सर, यस सर, क्योंकि मुझे नाम नहीं दिख रहा है, मैं यहाँ पर एक्सरसाइज में देख रहा हूँ, वहां पर सारे उसको मॉनिटर कर रहे हैं। कौन, रिया? हाँ रिया, आपको समझ में, आप पूछ रहे थे अभी, तो कौन पूछ रहे, मैं अभी नहीं पूछी सर, मैं उससे, अच्छा ठीक, हाँ ठीक है, जो भी पूछ रहे थे आप समझ पाए, यस सर, यस सर। अभी आरटीएच आ गया तो इसको मैं रॉक करता हूँ, स्टेप वन को मैं रॉक कर देता हूँ, क्योंकि इनसे कैलकुलेट करना पड़ेगा, छोटा सा ब्लैकबोर्ड हो गया है अभी कैमरे के हिसाब से। बोलिए, आरटीएच में क्या बोला, आरटीएच आप जो कैलकुलेट करेंगे ये आपका क्या हो जाएगा, देखिए ये 50 एंड 100 आपका क्या है, पैरेलल में कनेक्शन है, 50 पैरेलल 100, देन आपका सीरीज में कौन है, 33। कौन कैलकुलेट करिए इसका वैल्यू, कितना होगा,
सर 133 आ रहा है। 133 66.33 66.33 आएगा। यस सर सही राइट सभी का आ रहा है RTH। ये देखो ये जो स्टेप थ्री है ये नॉर्टन के लिए भी यही स्टेप लगेगा, तो इसको याद रख लीजिए कि ये करंट ये रेजिस्टेंस कितना होगा। RTH इज इक्वल टू 66.33। ये RTH ये आपका नॉर्टन रेजिस्टेंस के साथ भी इक्वल हो जाएगा, बराबर होगा। तो ये जो प्रोसीजर सॉल्व किया है ये नॉर्टन थ्योरम में भी यही प्रोसीजर से आप RTH फाइंड आउट करेंगे, तो इसको सिर्फ याद रख लीजिए और किताब कॉपी में लिख लीजिए कि ये दोनों रेजिस्टेंस बराबर होगा। ठीक है, अभी आपके पास VTH भी आ गया, अब RTH भी निकल गया यहां से, तो आप अभी स्टेप फोर में एंटर कर रहे हैं। तो स्टेप फोर क्या बोल रहे हैं कि स्टेप फोर इज टेलिंग दैट दैट यू हैव ए थेवेनिन वोल्टेज, हाउ मच, दिस इज योर 8 वोल्ट थेवेनिन वोल्टेज, and you have a series equivalent resistance. What is your resistance value? That is your 66.33, right? And you have to calculate your load current. This is your equivalent resistance of Thevenin circuit. And step 5 बोल रहा है क्या कि you have to calculate the load current across your RL equal to 150 ohm. Okay, and your RL is terminal is connected from A to B. That is your RL. Just connect it. This is your RL. RL is how much? 150. तो देखिए यहाँ से जो करंट जाएगा ये इक्वल करंट जाएगा, यहाँ पर जितना करंट फ्लो होगा ये आपके क्वेश्चन में पूछा गया है, तो ये क्या हो जाएगा I 50 के स्टेप 5 में I 150 is equal to total voltage is your 8 volt divided by टोटल रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस इज 66.33 प्लस 150, यू कैन फाइंड आउट द करंट एंड टेल मी द वैल्यू। सर 0.036 0.0367 एम्पियर। देखो ये जो करंट निकला, ये जो सीरीज पैरेलल में जो करंट निकाला था, ये दोनों का करंट का वैल्यू इक्वल है। यस सर। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो हम लोग प्रोसीजर से सॉल्व किए हैं थेवेनिन प्रोसीजर, ये पूरा राइट है सर। 0.0369 होगा। हाँ सिमिलरली उतना ही है, हम लोग इतना ही लेते हैं, दो दो वैल्यू लेते हैं इसमें, इस 9 हो 7 हो 8 हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, तीन वैल्यू लेना चाहिए, पॉइंट के बाद तीन वैल्यू तक जाना चाहिए, उसके बाद कुछ फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि देखो ये 7 हुआ इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ 0.037 भी लिख सकता हूँ इसको, ये जो 7 हुआ 5 के बाद हो गया मतलब मैं इसको 037 भी लिख सकता हूँ, और यहाँ पर ये 9 भी होगा तो ये 7 भी लिखूंगा। तो 5 के मतलब 6 के बाद जो नंबर है वो अगर 5 से बड़ा हुआ उसको राउंड अप करने के लिए मैं यहाँ पर 37 भी लिख सकता हूँ, और इसको भी मैं मतलब यहाँ पर 9 होगा ये 7 होगा, जो 5 से बड़ा होगा इसका नेक्स्ट वैल्यू में लिखूंगा यहाँ पर, ये राउंड ऑफ वैल्यू है, ये पढ़े होंगे प्लस टू में कैसे राउंड ऑफ करते हैं इसको। ठीक है, ये दोनों वैल्यू आपका बराबर आ रहा है। यस सर राइट। थेवेनिन थ्योरम में और कुछ डाउट है तो बोलिए, नहीं तो मैं नॉर्टन थ्योरम उससे सॉल्व करूंगा। नो सर नहीं है। थेवेनिन थ्योरम में और किसी का कुछ डाउट है? नो सर। तो फिर हम लोग नॉर्टन थ्योरम में जाए। यस सर। RTH का वैल्यू याद रखना, स्टेप थ्री में ओमिट कर दूंगा नॉर्टन में, क्योंकि ये आपको पता है। तो पहले केस आते हैं, ये आपका एक्सपेरिमेंट नंबर अभी आ गया, हम लोग 3 में एंटर कर रहे हैं। ठीक, एक्सपेरिमेंट नंबर 3 में एंटर कर रहे हैं, तो आपका आ जाएगा एम ऑफ द रिफ्यूजन वेरिफिकेशन ऑफ सुपरपोजिशन थ्योरम, सॉरी नॉर्टन थ्योरम। ओके, तो नॉर्टन थ्योरम में पहला स्टेप क्या था?
कौन बोल पाएगा बोली? हाँ फर्स्ट रिमूव द आरएल, रिमूव नहीं, शॉर्ट सर्किट, बिकॉज शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट सर्किट द लोड रेजिस्टेंस, आई कैन राइट द आर एल एंड रीड द सर्किट. ठीक है, अभी मुझे कौन सा करंट चाहिए? ये वाला करंट चाहिए, ये आपका आई एन है, नॉर्टन करंट, क्योंकि जो पॉइंट पे मैं शॉर्ट किया हूँ ए एंड बी, वो करंट को मैं क्या बोलूंगा? नॉर्टन करंट बोलूंगा. तो ये अगर आपका नॉर्टन करंट होगा तो डेफिनेटली आपको सिमिलर प्रोसीजर से कैलकुलेट करना पड़ेगा जो हम लोग कैलकुलेट किए थे प्रीवियस में. तो प्रीवियस में ये स्टेप वन आप लोग को बोल रहे शॉर्ट सर्किट दो आर एल, देन स्टेप टू आपको बोलेगा फाइंड द नॉर्टन करेंट दैट इज योर आई एन. अभी मुझे ये करंट फाइंड आउट करना है, ये थ्योरम आपको बोला है जिसको आप लोग शॉर्ट सर्किट किए उसके एक्रॉस में आपको करंट फाइंड आउट करना पड़ेगा. उसको हम लोग शॉर्ट सर्किट करंट भी बोल सकते थे और नॉर्टन करंट भी बोलेंगे. ठीक है, तो मैं क्या बोल रहा था आपको, जे किसी भी सर्किट हो जब आप लोग को करंट कैलकुलेशन करना पड़ रहा है नॉर्टन थ्योरम में, नॉर्टन करंट कैलकुलेशन करना पड़ रहा है, तो आप क्या करेंगे यहाँ पर मेस एनालिसिस से इसको सॉल्व कीजिए. किससे? मेस एनालिसिस से ये सर्किट सॉल्व कीजिए. तो मेस एनालिसिस जब सॉल्व सर्किट सॉल्व करेंगे तो देखिए देखिए यहाँ पर कितना मेस बन रहा है इस सर्किट में, बोलिए आंसर. ये सर्किट में मैं अगर मेश एनालिसिस लगाऊं तो कितना मेश बनेगा यहाँ पर, या कितना लूप बनेगा? दो सर, टू लूप यहाँ पर एक, यहाँ पर एक. तो इसको मैं आई वन लिखता हूँ, यहाँ पर मैं आई टू लिखता हूँ. तो ये दो लूप बना मतलब दो इक्वेशन बनेगा. तो दो इक्वेशन विथ अ वेरिएबल है, कितना? दो वेरिएबल. तो आपको ये दो वेरिएबल पता चल जाएगा, राइट? तो आप अभी इसको निकालिए I1 और I2. तो I1 I2 का ये फॉर्मूला लगाइए यहाँ पर. तो ये अगर लगाते हैं, ये नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है, यहाँ पर करंट इन कर रहा है, ये सिस्टम में 50 में करंट इन कर रहा है ये साइड से लेफ्ट साइड से, तो ये पॉजिटिव हो गया. यहाँ पर आउट हो रहा है तो ये नेगेटिव हो गया. फिर इस साइड में 100 में वो एंटर कर रहा है और 100 में ये आउट हो रहा है करंट यहाँ से, ये सर्किट में, ये लूप में. देखो करंट 50 से एंटर कर रहा है, 50 से यहाँ पर आउट हो रहा है, जहां पर आउट हो रहा है माइनस साइन दिया, जहां पर इन कर रहा है वहां पर पॉजिटिव साइन दिया. इसी तरीके से नीचे भी कर लिया. तो यहाँ पर जो बना ये आई वन की वजह से बना. अभी यहाँ पर जो बनेगा, सपोज यहाँ पर भी क्लॉकवाइज करंट फ्लो कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पर पॉजिटिव होगा, यहाँ पर नेगेटिव, देन अगेन करंट इज कमिंग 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 लाइक दिस, एंड हियर करंट डाउन से अपवर्ड जा रहा है. तो इसका मतलब ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, राइट? तो ये जो दोनों इक्वेशन बना, तो आप दोनों में केवीएल डालकर लिख सकते हैं. अप्लाइंग केवीएल इन लूप वन, तो इक्वेशन क्या बनेगा? अप्लाइंग केवीएल इन लूप वन, तो इक्वेशन क्या बनेगा यहां पर? योर वोल्टेज इज पॉजिटिव बिकॉज नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है, तो 12 माइनस पॉजिटिव से नेगेटिव, दैट इज योर 50 आई वन. Again, your current is coming like this, up to down. That means your minus of positive is negative. That is your 100. And इस लूप के बारे में बात कर रहा हूं, तो ये क्या होगा? बड़ा करंट होगा इससे I2 से, तो I1 minus I2, that is equal to zero. तो इसको अगर मैं रीराइट करूंगा इस सर्किट को, तो आपका बन गया क्या? 50 I1 प्लस 100 आई वन माइनस आई टू, ये दोनों को मैं उस साइड ले गया, इक्वल टू 12. ये सर्किट बनेगा? यस सर.
बनेगा। यस तो सर। ये आपका इक्वेशन नंबर वन हो गया। देखो सभी को समझ में आ रहा है? यस सर। देन इक्वेशन टू को फाइंड आउट कीजिए। लूप टू के बारे में अगर मैं बात करूंगा, तो लूप टू के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूं, तो यहां पर देखो इक्वेशन क्या बनेगा, -33 आई टू, देन आपका करंट यहां से आया आया आया, तो यहां पर चला जाएगा ऊपर से, तो यहां पर क्या हो जाएगा -100 आई टू बड़ा हो जाएगा, क्योंकि मैं लूप टू के बारे में भी बात कर रहा हूं। तो आई टू माइनस आई वन इज इक्वल टू कितना होगा, वोल्टेज इज जीरो, तो यहां पर क्या हो जाएगा, तो ये आपका जो बन रहा है, तो इसको अगर मैं रीराइट करूंगा 33 आई टू उस साइड में लेके प्लस 100 आई टू, ओके, देन माइनस 100 आई वन इज इक्वल टू जीरो, तो ये आपका कितना बन रहा है अभी, -100 आई वन प्लस 133 आई टू इक्वल टू जीरो, इक्वेशन नंबर टू। होगा हो रहा है सभी का? हाँ सर। तो ये दोनों इक्वेशन से मुझे आई वन और आई टू फाइंड करके बोलिए कितना आएगा। I1 0.160। बोले I1 0.1604। 0.1604 एम्पियर एंड हियर आई टू इज योर 0.120। 0.120 एम्पियर। वेरी गुड, ये दोनों आंसर पूरा राइट है। गाइस आप लोग का आ रहा है, देखिए बॉयज तो बोल रहे हैं इसलिए बॉयज, बाकी लोग सब कर रहे हैं तो ठीक से, इसलिए मैं कुछ पूछ नहीं रहा हूँ। गाइस आप लोग का आ रहा है, निकालिए, ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, ये सिंपल सा इक्वेशन दो है, कैलकुलेटर में डालिए और आंसर बोलिए। मुझे एग्जाम में फास्ट करना पड़ेगा, इतना स्लो से काम नहीं होगा। गर्ल्स आप लोग का आ रहा है, यहां पर प्रोसीड करो। यस और नो बोले। ठीक है, स्टेप टू, स्टेप वन एंड स्टेप टू कंप्लीट। ओके, स्टेप टू से आपका पता चल गया आई टू का वैल्यू कितना होगा, तो आई टू जो होगा वैल्यू, तो ये आपको क्या बोल रहा है, आई टू जो होगा, देखो यहां पर आपका सपोज यहां पर आई वन करंट फ्लो कर रहा है, मगर यहां तो आई टू करंट फ्लो कर रहा है, तो ये आपका I2 इक्वल टू आई एन के बराबर हो जाएगा। तो आपका अभी मैं पूछूंगा, अगर आई एन कितना है नॉर्टन करंट, यू कैन से दैट 0.120 एम्पियर। ठीक है बॉयज? यस सर। समझ पाए? यस सर। ओके, और आरटीएच तो मैं फाइंड कर चुका था सिमिलर प्रोसीजर से,
यहाँ पर भी वही होगा, सर्किट डायग्राम अगर मैं बनाऊंगा भी वही सर्किट डायग्राम बनेगा यहाँ पर। सेम यहाँ पर मैं RTH कैलकुलेट इसी से किया था, अभी RNP उसके बराबर होगा। तो मैं बोल भी चुका था ये आपका 50, यहाँ पर होगा 100, अभी क्या होगा 33। ठीक है, तो अभी RN का वैल्यू RTH कितना आया था, 66 पॉइंट समथिंग कितना आया था, 33, 66.33 सॉरी ओम। ओके, तो हम लोग अभी जाते हैं, ये आपका स्टेप थ्री हुआ, सेम टू स्टेप थ्री ऑफ थेवेनिन थ्योरम। नाउ स्टेप फोर, तो स्टेप फोर में हमको क्या बोलना है कि आपके पास शॉर्ट सर्किट करंट IN है। अभी आपके पास शॉर्ट सर्किट करंट अगर IN है और नॉर्टन रेजिस्टेंस आपके पास 66.33 है, आप ये दोनों लेके इक्विवेलेंट सर्किट ऑफ द नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट बना पाएंगे। तो ये आपका नॉर्टन करंट एंड एक पैरेलल रेजिस्टेंस जो आती है आपको मैं बोल रहा हूँ RN, ये आपका RN, यहाँ पर आपका IN, और मुझे करंट किस में पूछा है, करंट पूछा है इसी में RL के एक्रॉस में, लोड के एक्रॉस में। तो ये वाला टर्मिनल को मैं यहाँ पर भी कनेक्ट कर सकता हूँ, पैरेलली कनेक्ट करूंगा। तो ये आपका हो गया RL और ये टर्मिनल बन गया A एंड B, जो टर्मिनल से मैं ओमिट किया था और शॉर्ट सर्किट किया था उसी टर्मिनल को RL लिख दिया। ठीक है, तो अभी आपको ये सर्किट मिल गया, कौन मुझे कैलकुलेट करके ये करंट बोल पाएगा। आपके पास IN कितना है, IN है आपका 0.120 है, और यहां पर RN आपको है कितना 66.33, और RL कितना है 150 है। कौन मुझे ये IL करंट कैलकुलेट करके बोल पाएगा, आप में से बोलिए बॉयज और गर्ल्स, इसमें कौन से कौन बच्चा इसको बना पाएगा, दोनों को पूछ रहा हूं। यस सर, हो जाएगा सभी का, गर्ल्स आप लोग का होगा ये नहीं होगा, कर रहे हैं सर, नहीं मतलब करें मतलब कैलकुलेट करेंगे जी, मगर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। हाँ सर होगा, सर होगा। तो फिर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर करंट जा रहा है, ये आपका IN करंट है, तो यहाँ से करंट I1 एंड I2 डिवाइड हुआ, तो इसका मतलब ये दोनों सर्किट, ये दोनों रेजिस्टेंस आपका पैरेलली कनेक्टेड है, राइट। तो ये अगर दोनों रेजिस्टेंस आपका पैरेलली कनेक्टेड है, तो मैं पूछ रहा हूं इसमें करंट, तो ये यहाँ पर भी सेम करंट डिवीजन रूल अप्लाई करेंगे। तो कैसे करेंगे करंट डिवीजन रूल, आपका IL में पूछा हूं और I150 में पूछा हूं, राइट। तो करंट डिवीजन अप्लाई करने से मैं पहले क्या लूंगा, ऑपोजिट रेजिस्टेंस दैट इज योर RN। देखो इसके इसके अक्रॉस में करंट पूछा हो तो इसके ऑपोजिट कौन है, RN, देन RN डिवाइडेड बाय RN प्लस RL टोटल रेजिस्टेंस प्रेजेंट इन द सर्किट इनटू होल इनटू द करंट, करंट इज योर IN। प्लीज टेल मी द आंसर, 0.0367 व्हाट, 0.0367 0367 एम्पियर। Everybody got what I want to show you, that by using simple series parallel connection we are getting the same current across this load resistance, okay, and using the Thevenin theorem also we are getting the same current, and by using the Norton current also I am getting the same current. That means all the currents, करेंट वैल्यूज आर इक्वल फॉर ऑल द थ्योरम, बाय यूजिंग ऑल द थ्योरम। आप किसी भी थ्योरम को लगाइए और किसी भी सर्किट सीरीज पैरेलल कनेक्शन में लगाइए, करंट का वैल्यू इक्वल आएगा किसी भी मेथड से। ओके, ये मैं प्रूव करना चाहता था कि हम लोग का कैसे ये सॉल्व होता है, और दोनों मेथड में मैं सॉल्व कर लिया। आप लोगों को एग्जाम में भी इसी टाइप का करना होगा, मगर अभी तो आपका ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, तो आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछ सकता है,
आपको करंट पूछ सकता है, ठीक है, किसी भी एक मेन करंट पूछ सकता है, क्वेश्चन में कुछ भी पूछ सकता है। इस बार जो आपका इंटरनल हो रहा है उसमें भी मैं उसी टाइप का क्वेश्चन, जैसे कि मल्टीपल चॉइस को क्वेश्चन को देख के मैं क्वेश्चन बनाया है, तो उसमें भी प्रॉब्लम है, तो आप लोग वहां से देख के कैलकुलेट करना, ठीक है, वैल्यू कैलकुलेटर सभी के पास रखना, ठीक है, कैलकुलेट करना और उसी वैल्यू को जो पॉइंट आएगा, मैं एक एक बीट में क्वेश्चन पूछा हूँ, उसका वैल्यू जितना आएगा उसी का हिसाब से आप आंसर देना होगा सिमिलर मैनर, ठीक है। हम लोग अभी ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं तो ऑनलाइन एग्जाम भी हो सकते हैं, इसका चांसेस है, इसीलिए मैं मल्टीपल चॉइस आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ओके। तो इसका जो एग्जाम इंटरनल में आएगा उसके रिलेटेड आप प्रिपेयर रहिए कि प्रॉब्लम आ रहा है तो कैलकुलेटर मुझे रखना होगा, तो उसी हिसाब से मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है। तो इसका अभी मैं आपको और एक पार्ट इसमें बोलना वो बोलूंगा, तो ये तो सब सबका निकल गया। हाँ बोलिए सर। सब क्वेश्चन प्रॉब्लम आएगा कि शॉर्ट शॉर्ट वाला भी आएगा? शॉर्ट वाला भी आएगा, मगर शॉर्ट वाला कम आता है, शॉर्ट वाला अगर ज्यादा दूंगा तो नेट में सब कुछ मिल जाता है, तो तुम्हारा क्या फायदा होगा? कुछ फायदा नहीं होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन जितना हो सकता है मैं बनाया हूँ, आप एग्जाम में जाइए, मुझे लग रहा है कि आप लोग अटेंड कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारा मेहनत मतलब इसी में सॉल्व करने में हम लोग लगा दिए, अभी बहुत टाइम लगा रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि आप लोग कर पाएंगे, क्योंकि उसी रिलेटेड मैं असाइनमेंट भी दे रहा हूँ इसी रिलेटेड, तो असाइनमेंट जो जो लोग सॉल्व कर रहे हैं मुझे लग रहा है कि वो लोग बना देंगे, जो असाइनमेंट जो जो क्लियरली सॉल्व कर रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि वो लोग से बना पाएंगे। हाँ, तो इससे ज्यादा मैं एग्जाम के बारे में बात नहीं करना चाहता, क्योंकि सब थ्योरम से सुपर सीरीज पैरेलल करंट डिवीजन वोल्टेज सोर्स कन्वर्शन इस टाइप का केसीएल केवीएल और करंट का जो पहले क्लास में थोड़ा थोड़ा पढ़ाया था, जैसे कि करंट का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, थोड़ा सा क्वेश्चन इसी रिलेटेड क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो बी प्रिपेयर फॉर द एग्जाम, क्योंकि ये इंटरनल है, सेमिस्टर के लिए रेडी होना चाहिए आप लोग, राइट। तो असाइनमेंट जो जो नहीं बना रहा है मैं उनको वार्न नहीं करना चाहूंगा, आपका मर्जी है, आप बनाइए नहीं बनाइए। मैं जो जो लोग असाइनमेंट बनाए थे उनको भी मार्क दे दिया हूँ, जो जो लोग थोड़ा सा मतलब उनका गलती था उनको भी रिसबमिट करने के लिए बोल दिया हूँ, तो ये और उसी हिसाब से उनको मार्क भी दे दिया हूँ। जो जो रिसबमिट कर रहे हैं, जिनका मैं रिसबमिट बोल के बोला था, तो उनका भी मैं मार्क अपडेट कर दे रहा हूँ, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, मगर असाइनमेंट बनाना चाहिए। जो जो लोग ड्यू टाइम से पहले नहीं बनाया है तो वो मैं उनका भी मार्क दे दिया हूँ, कुछ प्रॉब्लम नहीं है उनका, ठीक है। तो उनका भी कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, तो मुझे क्यों फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो मैं सभी का जो असाइनमेंट किया था उनका मार्क दिया हूँ, जो असाइनमेंट नहीं किया था उनका मार्क दिया है, मगर दोनों का वैल्यू डिफरेंट है, ठीक है। अभी सब कुछ तो हम लोग सॉल्व कर दिए, तो आप अभी टेबुल कैसे बनाएंगे और टेबुलेशन कैसे बनाएंगे वो मैं बोलना चाहता हूं। तो टेबुलेशन जो बनाएंगे, ठीक है, तो इसको जो आपको पहले मैनुअल दिया था थोड़ा सा हम लोग उस टेबुलेशन को मॉडिफाई कर लिए हैं, टेबुलेशन थोड़ा सा मॉडिफाई कर लिए हैं, तो थोड़ा सा आप लोग उसी हिसाब से मैं जो यहाँ पर बना रहा हूँ उसी हिसाब से आपको टेबुलेशन बनाना होगा, क्योंकि कल मैं थोड़ा देखा वो टेबुलेशन, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा मॉडिफाई उसको कर दिया हूँ, तो उसी हिसाब से आपको टेबुलेशन बनाना होगा। देखिए, हम लोग अभी थ्योरेटिकल कैलकुलेशन किए हैं, राइट। तो अभी जो हम लोग थ्योरेटिकल कैलकुलेशन किए हैं अभी उसका प्रैक्टिकल भी करेंगे, राइट। ये सर नो, उसका प्रैक्टिकल अभी करेंगे, यस सर। या तो थ्योरेटिकल वैल्यू भी आपको आ रहा है, प्रैक्टिकल वैल्यू भी आपको आ रहा है, ठीक है। तो थ्योरेटिकल इसको मैं लॉक कर देता हूँ, पूरा टेबुलेशन दोनों में उसी टाइप का करना होगा जो जो वैल्यू आ रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट ये टोटल टेबुलेशन को दो भाग में डिवाइड करेंगे, थ्योरेटिकल कैलकुलेशन एंड यहां पर एक है प्रैक्टिकल कैलकुलेशन। देन थ्योरिटिकल कैलकुलेशन आपका ऐसा रहेगा, तो थ्योरिटिकल कैलकुलेशन में मैं दो मेथड से उसको सॉल्व किया हूं, ठीक है। तो ये एक मेथड क्या होगा थ्योरिटिकल में, आपका एक मेथड में यूज किया हूं सीरीज और पैरेलल,
और यहां पर मैं यूज किया हूं थेवेनिन, और आप एक्सपेरिमेंट पे वही भी मेथड यूज करके आप लोग करेंगे। ये क्या है आपका सीरीज पैरेलल एंड यहां पर होगा थेवेनिन, राइट। अभी सीरीज पैरेलल में यहां पर एक आपका है बीटीएच, यहां पर क्या होगा रिक्वायर्ड नहीं है क्योंकि यहां पर बीटीएच फिटीएच कुछ कैलकुलेशन नहीं कर रहे थे। यहां पर आरटीएच ये भी रिक्वायर्ड नहीं है, कुछ यहां पर नहीं है, मगर आपका करंट वैल्यू जितना आया था कितना आया था 0.367 था, यस सर। हाँ ये 367 एम्पियर आया था, राइट। अभी थेविनिन का वैल्यू यहाँ पर थेविनिन में क्या आया था आपका वीटीएच कितना आया था 8 वोल्ट आई थिंक, यस सर। आरटीएच कितना आया था 66.33 एंड आईएल कितना आया था सेम 0.367 या 0.367 0.0367 एम्पियर, और यहां पर भी 0.0367 एम्पियर। ये देखो ये हुआ एक पार्ट। अभी आपको प्रैक्टिकल जो दिखाया जाएगा इसी हिसाब से होगा, जैसे कि आपको ये वीटीएच तो कुछ जरूरत नहीं है, ये नील है, और ये आरटीएच भी कुछ जरूरत नहीं है, ये भी नील है, राइट। और यहां पर जो करंट होगा ये आपको वहां पर सार बोलेंगे, तो इस वैल्यू को यहां पर डालना होगा, और यहां पर वीटीएच भी सार उसको कैलकुलेट करेंगे जब, तो यहां पर उसका वैल्यू डालना होगा, आरटीएच भी आप वहां पर इसका वैल्यू डालेंगे, ठीक है, और उसका आईएल का वैल्यू डालेंगे, राइट। अभी क्या होगा इसके बाद, ये इस साइड में दिख रहा है, यस सर। तो यहां पर आप क्या करेंगे परसेंटेज ऑफ एरर कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो परसेंटेज ऑफ एरर किस किस का कैलकुलेशन होगा, फॉर्मूला यहां पर लिखेंगे क्या द थियोरिटिकल वैल्यू डिवाइड माइनस द प्रैक्टिकल वैल्यू डिवाइडेड बाय द थियोरिटिकल वैल्यू इनटू 100, ओके। तो अभी देखिए आपका ये जो थेवेनिन वोल्टेज है यहां पर और यहां पर जो वोल्टेज निकलेगा, तो ये दोनों का वैल्यू आप यहां पर परसेंटेज में लिखेंगे कितना परसेंटेज एरर आ रहा है, राइट। तो सिमिलरली ये आरटीएच जो निकल रहा है यहां पर जो आरटीएच आएगा तो इसका वैल्यू यहां पर लिखेंगे, और करंट में जो डिफरेंस आएगा ये दोनों का तो यहां पर वो वैल्यू लिखेंगे, ठीक है। तो इस टाइप का आपको टेबुलेशन बनाना है। किसका कुछ डाउट है तो मुझे बोलिए, टेबुलेशन में कुछ डाउट है तो बोलिए। नो सर। सर एरर तीनों का निकालना है? हाँ, क्योंकि ये वीटीएच भी वहां पर निकाल रहे हैं ना, तो ये जो वोल्टेज जो थेवेनिन वोल्टेज हम लोग निकाल रहे हैं और ये कैलकुलेशन है, ये दोनों का सेम आ रहा है कि नहीं है, कितना डिफरेंस आ रहा है, उसका भी एरर निकालो। तो नहीं निकाला इनसे कैसे पता चलेगा कि ये ठीक है कि गलत है कि सही है, कि क्या प्रैक्टिकल वैल्यू दे रहा है सिस्टम, ये सही है प्रैक्टिकल वैल्यू हम बनाए है कि नहीं बनाए, हम लोग सिर्फ वैल्यू बोल दे रहे हैं। तो मुझे कौन एक पूछ रहा था कि करंट का वैल्यू अगर हम लोग याद रख लेंगे तो कैसे होगा, याद रखूंगा तो मैं एक्सपेरिमेंट में डायरेक्ट लगा दूंगा करंट का वैल्यू, तभी तो मैं थोड़ा सा डिफरेंस करूंगा। तो आप सभी वैल्यू को याद रख के आइए, एग्जाम में ले जाइए मार्क, हम लोग को कुछ बोलना नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए थोड़ा सा टेबुलेशन में चेंज कर दिया हूँ, ये टेबुलेशन जो किया हूँ उसी हिसाब से आपको एरर भी पता चल जाएगा, तो ये ज्यादा आपका मतलब एक्सपेरिमेंट ज्यादा वैलिड लगेगा, क्योंकि आप एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, मतलब क्या है उसका थ्योरी के साथ वो एक्सपेरिमेंट को आप रिलेट कर रहे हैं, तो थ्योरी का वैल्यू निकल गया तो एक्सपेरिमेंट में वो रिलेट होके मतलब सही वैल्यू आ रहा है कि नहीं है, तो उसी को तो हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो ये टेबल ज्यादा आप इसी का वैल्यू निकालिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आप एरर निकालने से आपको पता चलेगा कि कहां पर कितना एरर आ रहा है, ठीक है, प्रोसीजर कितना सही है मेरा, ठीक है। यस सर। ये हुआ, अभी हम लोग प्रैक्टिकल में जाए या थ्योरी में और कुछ डाउट है तो पूछो। नो सर। सभी का गाइस आप लोग का बोलिए,
और कुछ अगर क्लियर है, डाउट है तो मैं क्लियर करवा दूंगा, नहीं तो हम लोग प्रैक्टिकल में जाते हैं। नो सर, नहीं है। तो प्रैक्टिकल सर, प्रैक्टिकल सर, अब सेटअप।
हेलो हेलो सर यस सर तुम्हारा ऑडियो वीडियो आ रहा है। यस और सर ठीक यस सर है तो शुरू करें। तो जैसे कि देख सकते हो यह हमारा ट्रेनर किट है थेवेनिन्स और नॉर्टन्स थ्योरम के लिए। ठीक है तो ये जो ट्रेनर किट है यहाँ पे एक डीसी नेटवर्क दिया गया है ये वाला ये देख सकते हो। ये जो है ये एक डीसी नेटवर्क दिया गया है डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क। ठीक है तो इसको हमें क्या करना है पहले थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट में कन्वर्ट करना है और एक एक्सपेरिमेंट करना है और उसके बाद इसी नेटवर्क को नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट में कन्वर्ट करके और एक एक्सपेरिमेंट करना है। ठीक है तो सबसे पहले हम क्या ये जो डीसी नेटवर्क है डीसी नेटवर्क को लेके इसमें हम जो लोड करंट है उसको हम मेजर करेंगे और उसके बाद इसको हम थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट में कंपेयर करके देखेंगे क्या हो रहा है। तो यहाँ पे एक 12 वोल्ट वेरिएबल डीसी सोर्स यहाँ पे हमें दिया गया है। तो ये जो 12 वोल्ट डीसी जो सोर्स है वहाँ पे भाई हमारा 12 वोल्ट है कि नहीं अभी हम उसको चेक करेंगे। उसको चेक करने के लिए हम एक मल्टीमीटर ले रहे हैं। ठीक तो ये 12 वोल्ट डीसी का जो वेरिएबल डीसी वोल्टेज सोर्स दिया गया है हम यहाँ पे चेक करेंगे कि यहाँ पे हमारा 12 वोल्ट है कि नहीं। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं एक मल्टीमीटर ले रहे हैं और जो मल्टीमीटर है इसको हम डीसी 20 वोल्ट में सिलेक्ट करके रख रहे हैं। उसके बाद मल्टीमीटर का दोनों टर्मिनल को हम जो डीसी 12 वोल्ट है उसके साथ हम कनेक्ट करेंगे। फिर हमारा जो ट्रेनर किट है हम ट्रेनर किट को हम पावर सप्लाई देंगे। ठीक है तो ये आ गया हमारा वोल्टेज जो है 11.68 दिखा रहा है। एक्चुअली ये इसका मैक्सिमम पॉइंट आ गया है तो इसके ऊपर हम जा नहीं सकते तो यही हमारा 12 वोल्ट है। ठीक है क्योंकि ये जो नॉब दिया गया है ये उसका मैक्सिमम जो है मैक्सिमम पोजीशन में ही आके रुक गया है। तो ये हमारा 12 वोल्ट यहाँ पे सेट हो गया है और ये माइनस इसके लिए शो कर रहा था यहाँ पे देखो ये अभी माइनस में शो कर रहा है। ठीक है अभी ये माइनस में शो कर रहा है ना माइनस में इसके लिए शो कर रहा है क्योंकि हम जो यहाँ पे पोलैरिटी लगाए हैं मल्टीमीटर का ये पोलैरिटी उल्टा हो गया है इसके लिए माइनस में शो कर रहा है। अगर हम मल्टीमीटर का जो दोनों टर्मिनल का जो है उसको चेंज कर देंगे और सही पोलैरिटी के साथ लगाएंगे तो ये प्लस में आएगा तो प्लस में आ गया। उसके बाद ये जो 12 वोल्ट डीसी है उसका पॉजिटिव टर्मिनल का जो डीसी नेटवर्क का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसके साथ हम कनेक्ट करेंगे। ये यहाँ से यहाँ पे कनेक्ट किए हैं और एक पेच कार्ड ये माइनस से माइनस के साथ जो डीसी नेटवर्क है यहाँ पे और ये जो डीसी नेटवर्क है इसके साथ अभी हमारा जो लोड है ये कनेक्टेड नहीं है ये ओपन है तो लोड को भी हम कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये P4 लिखा हुआ है और ये जो हमारा लोड रेजिस्टेंस है उसका एक टर्मिनल है L2 ये दोनों को हम एक पेच कॉर्ड के साथ जोड़ेंगे और एक तरफ हमारा जो P3 और L1 जो लिखा हुआ है यहाँ पे बीच में हम एक एमीटर लगाएंगे।
एमीटर की जगह पे हम मल्टीमीटर लिए हैं, और देख सकते हो यहाँ पे हम मल्टीमीटर का जो सिलेक्टर स्विच है उसको 200 मिली एम्पियर में सेट किए हैं। तो ये आ गया हमारा करंट 35.3 मिली एम्पियर। ठीक है, जब तुम लोग कैलकुलेशन कर रहे थे थियोरेटिकली तो वहाँ पे कितना आया था, 0.0367 एम्पियर। ठीक है, तो तुम उसको एम्पियर में लिखो, तो यहाँ पे भी जो रीडिंग्स आ रहा है इसको भी तुम एम्पियर में ही लिखना, और उसको अगर मिली एम्पियर में लिखते हो थियोरेटिकली तो इसको भी मिली एम्पियर में रखना, और दोनों जगह पे यूनिट्स हमेशा समान ही रखना। ठीक है, तो ये हो जाएगा 0.035 मिली सॉरी एम्पियर, और मिली एम्पियर में लेते हो तो डायरेक्ट 35 मिली एम्पियर। ठीक, तो वही चीज को हम नोट करके रख लेंगे। तो ये हो गया हमारा जो डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है उसमें जो लोड करंट था 35 मिली एम्पियर, हम इसको नोट करके लिए हैं। उसके बाद हम इसको कन्वर्ट करेंगे क्या थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट में, और वहाँ पे हम अलग अलग जो पैरामीटर्स है उसको हम निकाल के रखेंगे। ठीक है, तो अभी ये जो डीसी नेटवर्क है, डीसी नेटवर्क को हम कन्वर्ट करेंगे थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट में। इसमें हमें क्या क्या चाहिए, ये चाहिए VTH। ठीक है, तो ये VTH कहाँ पे मिलेगा, ये जो डीसी नेटवर्क है, डीसी नेटवर्क में हम जब लोड को रिमूव करेंगे और जिस दोनों टर्मिनल पे हमारा लोड लगा हुआ था वहाँ का जो वोल्टेज है वो हमारा होगा VTH, जो कि थियोरेटिकली तुम्हारा 8 वोल्ट आया था। तो उसी चीज़ को हम यहाँ पे प्रैक्टिकली नोट करते हैं। तो कैसे करेंगे, जो हमारा लोड लगा हुआ था लोड को हम डिसकनेक्ट किए हैं, अभी देख सकते हो यहाँ पे कोई भी पैच कॉर्ड नहीं है। जो मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को 12 वोल्ट डीसी में हम सेट किए हैं, और ये जो P3 और P4 है जहाँ पे हमारा लोड रेजिस्टेंस लगा हुआ था हम वहाँ पे मल्टीमीटर को लगा रहे हैं और स्विच ऑन कर रहे हैं। तो ये आ गया वोल्टेज 7.65 वोल्ट। ठीक है, तो यही चीज़ को भी हम नोट करेंगे। ये हमारा ये हो गया 7.66 वोल्ट। तो ये जो 7.66 वोल्ट है वो हम कहाँ पे अप्लाई करेंगे, इस जगह पे अप्लाई करेंगे जो अब हम थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट बनाएंगे, तो वहाँ पे 7.66 वोल्ट रहेगा। तो हमारा जो डीसी वेरिएबल सोर्स था 0 to 12 वोल्ट, अब हम तो यहाँ पे 12 वोल्ट सेट करके रखे हैं, इसको हम चेंज करेंगे 7.66 वोल्ट में। इसको हम धीरे धीरे रिड्यूस करके ओके। तो ये हमारा जो VTH था वो हम यहाँ पे सेट कर लिए हैं, और वो जो VTH है हम कहाँ पे आएगा, यहाँ पे इस जगह पे आएगा। तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दे रहे हैं। ठीक है, उसके बाद हमें क्या है, ये जो डीसी नेटवर्क है, डीसी नेटवर्क का इंटरनल जो रेजिस्टेंस है हमें वो चाहिए। ठीक है, जो RTH है वो हमें चाहिए, क्योंकि RTH और हमारा जो लोड रेजिस्टेंस है दोनों सीरीज में रहेगा और वहाँ पे हमें करंट को मेजर करना है। तो प्रैक्टिकली हम क्या करेंगे, जिस जगह पे हमारा 12 वोल्ट डीसी लगा हुआ था हम वहाँ से 12 वोल्ट डीसी को रिमूव करेंगे, जो कि ऑलरेडी हम रिमूव कर चुके हैं,
और वहां पे एक वायर से उसको हम शॉर्ट करेंगे, शॉर्ट किए और हमारा तो लोड रिमूव है, और इस तरफ से हम देखेंगे और यहाँ से हम थियोरेटिकली कैलकुलेशन करते हैं कि हमारा रेजिस्टेंस कितना है, और प्रैक्टिकली हम इस जगह पे पी थ्री और पी फोर है यहाँ पे हम जो हमारा मल्टीमीटर है उसको रेजिस्टेंस मोड में लेके हम वहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो मल्टीमीटर को देख सकते हैं उसका जो नॉब है हम 200 ओम्स में सेट किए हैं, ठीक है, और इसको हम पी थ्री और पी फोर में कनेक्ट कर देंगे। तो ये आ गया हमारा RTH 67.2 ओम्स। तो यही चीज को भी हम नोट कर लेंगे, तो हमारा जो RTH है ये हो गया 67.2 ओम्स। तो ये जो RTH हम इस जगह पे लगाएंगे उसका वैल्यू हमें पता चल गया 67.2 ओम्स, लेकिन इस जगह पे तो RTH है नहीं। RTH के लिए यहाँ पे एक वेरिएबल रेजिस्टेंस दिया गया है, देख सकते हो, ठीक है। तो ये जो वेरिएबल रेजिस्टेंस दिया गया है यहाँ पे हम वो वैल्यू सेट करेंगे। तो हम क्या करिए, यहाँ पे मल्टीमीटर लगाए हैं, मल्टीमीटर लगाने के बाद ये जो नॉब है नॉब को थोड़ा सा मूव करेंगे, मूव करके जो RTH का वैल्यू है हम उसको सेट करेंगे, ठीक है। तो ये ऑलरेडी सेट है, देखते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद ये जो RTH है, RTH को हम कहाँ पे पैच करेंगे, इस जगह पे आएगा ना, प्रैक्टिकली हमारा RTH यहाँ पे है, सिम्बॉल इस जगह पे दिया गया है, तो हम यहाँ से लेके यहाँ पे RTH को जोड़ देंगे एक वायर से। ये आ गया जो RTH का एक टर्मिनल है, हम उसको कनेक्ट कर दिए, और जो दूसरा टर्मिनल है दूसरा टर्मिनल यहाँ पे कनेक्ट होगा। ये हो गया, अब हम बीच में एक एमीटर लगाएंगे सीरीज में, किसके साथ, लोड के साथ, ठीक है। और लोड एक्चुअली हमारा लोड यहाँ पे है ना, लोड तो हम चेंज नहीं करेंगे, लोड तो हम वही लेंगे, इसके लिए हम यहाँ से दो वायर पैच करके यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो ये L5 L1 हम लोड को कनेक्ट कर रहे हैं, और इस जगह पे हमारा एमीटर कनेक्ट नहीं हुआ था, तो अभी हम एक एमीटर यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी हमारा जो एमिटर है वो कनेक्ट हो गया है, और ये जो करंट है, करंट देख सकते हो 34.4 मिली एम्पियर, ठीक है। जो थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट है उसमें जो करंट आया है ये आ गया है 34.4 मिली एम्पियर, ठीक है। इसको भी हम नोट कर लेंगे,
तो यहाँ पे हमारा एक एक्सपेरिमेंट खत्म हो रहा है। अगर इसमें किसी का कुछ डाउट है तो पूछ सकते हो। यस सर क्लियरली ओके। यू जस्ट सी फ्रॉम द प्रैक्टिकल वैल्यू बाय यूजिंग द सीरीज एंड पैरेलल कनेक्शन योर थेवेनिन वोल्टेज इज सीरीज वन दिस इज नील एंड दिस इज आल्सो नील बट द करंट इज 0.035 एम्पियर okay you just look at the your 0.0367 ampere okay this is a theoretical value approximately equal but I am just considering the Thevenin the theoretical value and practical value percentage of error I am calculating and you just see your current value the theoretical value current value that is 0.0367 ampere is coming but here you can see the practical value what is the practical value now coming 34 milliampere or I can write it 0.034 ampere then you can calculate the percentage of error by 0.036 minus 0.034 divided by 0.036 into 100 okay just find out the value and similarly for Thevenin voltage also you are calculating and you just put the mod here okay You just put the theoretical value minus the practical value divided by theoretical value into 100 उसका मॉड लीजिए यहाँ पर ठीक है तो जितना परसेंटेज आएगा वो आपका हो जाएगा परसेंटेज ऑफ एरर फॉर थेवेनिन थ्योरम सिमिलरली यू कैन पुट दीज वैल्यूज और यू कैन व्हेन यू आर कैलकुलेटिंग नॉर्टन करेंट at RTH then load current okay similarly you can do a tabulation for your Norton theorem and the values simply you just change here sirf VTH aapka change hoga aur VTH ke paas mein kya likhenge Norton current likhenge jab Norton calculation hoga theek hai to isi hisab se aap ye iska bhi error par calculation karenge ye aapka experiment number 2 ka error hai ठीक है टेबुलेशन है सिमिलरली एक्सपेरिमेंट नंबर 3 में आप इसी टाइप का कैलकुलेशन करेंगे ठीक है तो इसी टाइप का कैलकुलेशन में सिर्फ ये बीटीएच वैल्यू आपका चेंज होगा बाकी सब सेम रहेगा बीटीएच की जगह आप नॉर्टन करंट लिखेंगे राइट और नॉर्टन करंट लिखने के बाद ये आपका परसेंटेज ऑफ जो एरर निकल रहा है ये थेवेनिन वोल्टेज का एरर निकल रहा था यहाँ पर सिर्फ नॉर्टन का एरर निकलेगा और नॉर्टन करंट का एरर निकलेगा ठीक है सभी क्लियर हो रहा है क्या मैं बोल रहा हूँ टेबुलेशन इसी हिसाब से आपको करना है जब रिकॉर्ड सबमिट करेंगे इसी हिसाब से एक्सपेरिमेंट नंबर 2 का ये है एक्सपेरिमेंट 3 में सभी कुछ सेम रहेगा थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल एंड परसेंटेज ऑफ एरर सभी कुछ सेम रहेगा ठीक है मगर सिर्फ यहाँ पर चेंज होगा वीटीएच की जगह आईएल और नॉर्टन करंट आपको डाल के परसेंटेज ऑफ नॉर्टन करंट का आप एरर निकालेंगे ठीक है और किसी का कुछ डाउट है इसमें टेबुलेशन में नो सर no, गर्ल्स आप लोग का टेबुलेशन में कुछ डाउट है ये सर नो बोलिए ठीक है तो आप लोग अभी नॉर्टन थ्योरम आप लोग सॉल्व करिए ठीक है नॉर्टन थ्योरम में सारा अभी दिखाएंगे नॉर्टन थ्योरम में किस किसी तरीके से नॉर्टन करंट कैलकुलेट किया जाता है अभी वो सारा उसका सेटअप दिखाएंगे तो उसी हिसाब से आप सिर्फ ये वैल्यू डाल के करना होगा टेबुलेशन ठीक है सर 5.5% आएगा सर या किसका इसका तो ये जो लोड करंट का यस सर सर 5.5 ओके सर आरएच का सर प्रैक्टिकल में ज्यादा आ रहा है तो माइनस में आएगा तो चलेगा ना माइनस में मैं बोला हूँ ना मॉड लेने के लिए अच्छा मॉड परसेंटेज ऑफ एरर ऑलवेज यू आर यू हैव टू टेक द मॉड ओके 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 नाउ नाउ द यू कैन सी द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट
सुनाई नहीं दे रहा। हाँ ठीक है, म्यूट किया था इसके लिए। ठीक है, तो अभी वही जो डीसी नेटवर्क है, ये जो डीसी नेटवर्क जिसको हम पहले यूज कर चुके हैं, उसी का हम क्या करेंगे, नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट बनाएंगे और उसमें लोड करंट देखेंगे कि लोड करंट कितना आ रहा है। ठीक है, और दोनों में लोड करंट समान आना चाहिए। तो वही प्रोसेस को फिर से हम शुरू से करते हैं। ठीक है, हम मल्टीमीटर को सेट किए हैं 20 वोल्ट डीसी में। ठीक है, क्यों 20 वोल्ट डीसी में सेट किए हैं, क्योंकि हम जो जो वेरिएबल डीसी वोल्टेज सोर्स है इसको 12 वोल्ट में सेट करना है इसके लिए। ठीक है, तो हम इसको मल्टीमीटर को यहाँ पे कनेक्ट करते हैं और ट्रेनर किट को ऑन करते हैं और जो वोल्टेज है वोल्टेज को धीरे धीरे वेरी करके देखते हैं कि हमारा वोल्टेज कितना आ रहा है। ठीक है, क्योंकि हमें जो वोल्टेज है वो करना है 12 वोल्ट। इसको बढ़ा के जितना गया ये 12 वोल्ट आ गया। ठीक है, और ये जो 12 वोल्ट है 12 वोल्ट को हम डीसी नेटवर्क में अप्लाई कर दे रहे हैं। ये इसके साथ हम कनेक्ट कर दिए, इसका जो पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, जो नेगेटिव टर्मिनल है इसको नेगेटिव टर्मिनल के साथ, इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे शॉर्ट सर्किट करंट जो है वो हमें निकालना है, जो कि हमारा आई नॉर्टन है ना। तो इसके लिए हम क्या किए, जो मल्टीमीटर है मल्टीमीटर को हम करंट मोड में लाए हैं, 200 मिली एम्पियर पे हम यहाँ पे सेट किए हैं, और जहाँ पे हमारा लोड कनेक्टेड था P3 और P4 टर्मिनल, यहाँ से हम लोड को रिमूव कर दिए हैं और डायरेक्टली यहाँ पे हम एक जो एमीटर है उसको हम कनेक्ट कर दे रहे हैं। कनेक्ट करके हम जो ट्रेनर किट है उसको स्विच ऑन करेंगे। स्विच ऑन करेंगे तो हमारा जो करंट ये आ गया 112 वोल्ट, ये 12 मिली एम्पियर। ठीक है, अभी थोड़ा सा बढ़ गया है, 114 मिली एम्पियर। तो ये चीज़ को हमें नोट करना है। तो ये हो गया हमारा 114 मिली एम्पियर। ठीक है, तो यहाँ से तो हमें मिल गया जो शॉर्ट सर्किट करंट है वो मिल गया है। तो जो शॉर्ट सर्किट है, जो करंट मिल गया है, उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक डीसी करंट सोर्स दिया गया है, इस जगह पे हम सेट करेंगे। तो सेट करने के लिए जो मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को हम वही करंट मोड में ही रखेंगे और उसका दोनों टर्मिनल को हम जो करंट सोर्स है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे और यहाँ से करंट को का जो वैल्यू है उसको हम पता करेंगे। अगर कुछ चेंज होगा तो हम इसको थोड़ा सा सेट कर लेंगे। ठीक है, ठीक है, पूरा एक्यूरेट नहीं है, बाकी उसके आसपास है तो रहने देते हैं। ठीक है, और ये जो डीसी नेटवर्क है, डीसी नेटवर्क में हम 12 वोल्ट दे के लोड करंट तो हम मेजर किए थे, जो कि हमारा आया था 35 मिली एम्पियर इस जगह पे। तो हम इसको और एक बार नहीं कर रहे हैं, और इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो भी हम इस जगह पे शॉर्ट करके यहाँ पे मल्टीमीटर लगा के भी हम कैलकुलेट किए थे। ठीक है, मल्टीमीटर से पता किए थे, जो कि आया था हमारा 67 ओम्स। तो हम ये वाला स्टेप को भी नहीं कर रहे हैं, डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट में आते हैं। ठीक है, तो ये जो डीसी नेटवर्क है, डीसी नेटवर्क का जो भी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिला वो हम सेट किए थे, यहाँ पे सेट किए गए ना वही 67 ओम्स। तो ये तो सेट क्या हुआ, ये हम उसको तो चेंज नहीं किए हैं, हमें खाली शॉर्ट सर्किट करंट जो है वो पता किए और उसको हम इस जगह पे जो डीसी करंट सोर्स है इसमें हम सेट किए हैं। और अभी हम क्या करेंगे, जो नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट है हम उसको बनाएंगे। तो नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट में क्या है, इस जगह पे तुम्हारा जो शॉर्ट सर्किट करंट है वो यहाँ पे ये लगाए। ठीक है, जो डीसी करंट सोर्स है उसका पॉजिटिव
तो यहाँ पे हमारा जो शॉर्ट सर्किट करंट है वो आ गया। इस जगह पे हमारा आरटीएच नहीं है, आरटीएच तो प्रैक्टिकली यहाँ पे है, तो हम यहाँ से आरटीएच को पैच करेंगे एक वायर से। लोड तो हमारा वही है आरएल, ये जो लोड है तो ये लोड को भी हम इस जगह पे कनेक्ट करेंगे। और बच गया खाली एक एमीटर जो कि लोड रेजिस्टेंस के साथ सीरीज में कनेक्ट होगा। तो हमारा जो मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर का एक टर्मिनल को हम यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं और जो दूसरा टर्मिनल है उसको इस जगह पे, और ट्रेनर किट को स्विच ऑन करेंगे तो ये आ गया हमारा करंट। करंट आया है हमारा 34.1 mA। तो ये चीज को भी हमें नोट करना है। ठीक है, ये हो गया हमारा नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट में IL 34.1 mA। जो आर नॉर्टन्स है, जो RTH है, ये तो हम पहले से निकाले थे 67.2 ohms आया था ये हम, और जो लोड करंट है 36 point। ठीक है, हमारा जो डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है वो सेम है, हम उसको चेंज नहीं किए हैं। तो ये डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क में जो भी लोड करंट आया 35 mA, वो करंट यहाँ पे भी आएगा। ठीक है, तो वो चीज़ को हम मेजर नहीं किए थे, छोड़ दिए थे, क्योंकि हम उसको ऑलरेडी एक बार कर चुके हैं, तो हम उस चीज़ को यहाँ पे नोट कर लेंगे। और जो इंटरनल रेजिस्टेंस है डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क का, वो आया था 67.2 ohms, जो कि वो भी तो फिक्स ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। तो ये हो गया हमारा 67.2 ohms। ठीक है, और बाकी हमारा आई नॉर्टन्स, ये जो है आई नॉर्टन्स या आई शॉर्ट सर्किट, वो हम मेजर किए हैं, और जो लोड करंट है हम उसको मेजर किए हैं। ठीक है, तो डीसी कॉम्प्लेक्स नेटवर्क में हमारा जो करंट है वो था 35 mA, और जो नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट है उसमें आया है 34.1 mA। ठीक है, और किसी को कुछ डाउट तो पूछ सकते हो। माय वॉइस इज ऑडिबल? यस सर, यस सर, यस सर। ऑलरेडी वी सॉल्व्ड द थेवेनिन थ्योरम डेफिनेशन, सिमिलरली वी जस्ट कैलकुलेटेड द नॉर्टन करंट वैल्यूज, दैट इज योर नॉर्टन करंट इज योर 114 मिलियन, जस्ट कन्वर्टेड टू your Norton current. Similarly, VT is I just put here in the tabulation, that is Norton current, which
just put your one, you got 114 milliampere, and just convert it to ampere, that is your, how much? Is it 0.11? 4 ampere current you are getting from the IL, okay, amperage is same, and you got the IL is your 34.1 milliampere, that means it is your 0.034 milliampere, okay. Then similarly, you got obtained the load current from the load current or theoretical value from the Norton analysis. You can solve the load current, compute the load current, and compare all the current values and find out the percentage of error there, okay. And after finding out the percentage of error, you just write the conclusion for individual section, that is one is your Norton theorem, another one is your Thevenin theorem, and separately you can write down the experiment number 2 and experiment number 3, okay, and just put it, okay. If you have any doubt, you just ask me, otherwise the experiment will over. If you have any doubt, just ask me. No, sir. Otherwise, the experiment. No, sir. Any doubts? No, sir. No, sir. Okay, then. Thank you all. Thank you, sir. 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 Thank you, sir.